दोस्तों, क्या आपको पता है आखिरकार हमें हिचकी क्यों आती है? कई लोगों का तो ये मानना है कि जब हमें कोई याद कर रहा होता है तब हमें हिचकी आती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमें हिचकी किसी के याद करने पर नहीं, बल्कि हमारे छाती और पेट के बीच में एक पतला पर्दा जो हमारे श्वास लेने और छोड़ने समय हिलता है, इसमें कभी कभी गड़बड़ हो जाती है और ये पर्दा ज्यादा हिलने लगता है। तब इसकी वजह से हमें हिचकी आनी शुरू हो जाती है।